Hey guys, welcome back to our channel. So आज हम लोग करेंगे आलू पराठे ईटिंग चैलेंज। सो हमारे पास पूरे 20 पराठे हैं। 10 मेरे पास है, 10 इसके पास है। ये रहे सच के हैं और ये रहा पराठा मिठा ये और साथ में हमारे पास योगर्ट भी है, पूरा दही के साथ खाएंगे। ये हमें आलू के पराठे चैलेंज। So let's get started with the 20 aloo paratha eating challenge in 3, 2, 1, go. सो आज की जो पनिशमेंट है वो है यूनिक है, ये कच्ची पूरी। अभी इनको रोटी कहो कि पूरी कहो, जो भी है ये खाएंगी। मैं क्यों खाऊंगी?
मजा आएगी। ये पूरी खाना है इसे। आधी पूरी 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 आधी पूरी तो सही है। पूरी को पूरा खाना है, तो देखते हैं खा पाएगा कि नहीं। खा लो जल्दी करके बताइए आप खाएं कि ना खाएं, तब तक लिए हम रख देते हैं इसको। चलो अब खा लेते हैं। एक्सप्रेशन। पानी पी के जल्दी से रखा लो। हमने फर्स्ट पनिशमेंट दी थी, वो ये पूरी नहीं कर पाए हैं, ये नहीं खा पाए कच्ची पूरी, तो अब पनिशमेंट तो देनी ही है। तो सेकंड पनिशमेंट जो देंगे वो है मिर्ची खानी पूरी, और ये तीखी मिर्ची है, तीखी मिर्ची है। मिर्ची तो खा ले, मिर्ची पूरी खानी है, पूरी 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 और पूरा हो रहा है झोल कर। पूरी मिर्ची खानी है। तीखी लगी? इससे पहले पहली वाली पनिशमेंट काफी इजी थी, तो जो उन्होंने नहीं की। मिर्ची खाने में मजा आ रही है। तीखी मिर्ची है काफी। पानी पूरी आंखें रेड हो गई इसकी। अभी रोने वाला है। रोते नहीं हैं। आज की वीडियो हम यहीं फिनिश करते हैं। अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि कैसी लगी। और हाँ, ये बताइएगा पनिशमेंट कैसी थी। और हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर दीजिएगा, और हमें इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर दीजिएगा। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।